हेलो राहुल, आवाज आ रही है मेरी? सुन रहे हो मुझे? हाँ मोदी जी, जरा स्पीकर ऑन कर लूं। हाँ बोलो, आप बोलो, क्या कह रहे हो? अरे आप दूसरे गांव भैंस खरीदने के लिए गए थे, भैंस मिल गई क्या? हाँ राहुल, इसीलिए तो मैंने फोन किया है। रास्ते में ही हूँ, आ रहा हूँ भैंस लेके। एक बहुत अच्छी भैंस मिली है। अरे कितने रुपए की मिल गई मोदी जी, कितने रुपए की? अरे जिसकी ये भैंस थी उसने मांगे तो 30,000 थे। फिलहाल 25,000 में सौदा बन गया। 25,000 में लेके आ रहा हूँ भैंस को। और दूध दे रही है? दूध कितना दे रही है इस टाइम ये? अरे दूध क्या, उसके बताने के हिसाब से तो फिलहाल 10 लीटर दूध दे रही है रोज सुबह को। अब अपने घर आकर देखा जाएगा कितना दूध देगी ये। और मारती तो नहीं है ये भैंस, सीधी है ये। अरे राहुल, अगर मारती होती तो मैं क्या पकड़ के लाता? सारी की सारी बातें तुम भी फोन पर ही पूछ लोगे। तुम्हारे पास 15 मिनट में पहुंचने वाला हूँ, आ जाओ बाहर निकल के घर से।